नहीं जा जा नहीं जा नहीं जा जा तो ये आम डेली का माने ये टाइम से आसो जहाँ भी नदेले कि सी जीवन कषा खियार समय जो ये सब तो मिले ना तो घर तो मैंने देखा हाय फ्रेंड जय जगन्नाथ वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज आम मैंने घरे शिखा घर के चिकेन चिकेन तरकारी होची तो आज ऑलरेडी भाई हमारे चिकेन नहीं तो चलतु वीडियो को बिल्कुल स्किप करनी तो वीडियो को स्टार्ट कर सब ये चिकेन जो हलदी लुण तेल पड़ी गोला खाली चुली रे बस चिकेन तरकारी फास्ट आमर तो चुली होची कढ़ई रे तेल पके आलू भजा हम बाबारे आलू माने पूरा लाल पड़ जो आलूटा काढ़ी दो काढ़ला वीडियो को देखु मुझे वीडियो मैंने फास्ट शिखुची मुझे शिखी मैंने करी मैंने चीनी पकईद बुझल कलर हो चीनी ना चीनी पर कलर हो हाँ तापरे कलर गुंड टे पकईद प्याज कटा आगुरी कटा रही तो प्याज पकईद प्याज किलो चिकेन अनुसार 5टा कि 8टा खंड प्याज पकईदब प्याज टे रेड कलर पड़े मसला जो बटा मसला पकईदब कि शुखला मसला भी पकईब देखिए गैसटा कौड़ा धुआं हो चुली वाला धुआं हो पेस्ट अदा रसुण और प्याज को भल से ग्राइंडिंग करदेव ग्राइंडिंग हो शिल हो भल पेस्ट करदेव तापर सब अल्प अल्प हलदी हलदी लंका गुंड लुण स्वाद अनुसार पकई और भल से कषिदेव पानी देदेव न लगे अल्प पानी दी यहाँ मुख्य कारण मसला न कर किसी भल लगे मसलाटा आगे भल से कषे अवश्य अनुसार लुण टी पकड़ कारण आगुरी आम लुण पड़ी जो आम चिकेन गोड़ा जो मैरिनेट हो लुण पड़ी आदेश अनुसार लुण भल से गोड़ेदेव चिकेन मसला पड़ला चिकेन मसला पकईद मसला बास्ना भी आइले भल आसना नहीं भल आसना चिकेन पड़ी ये हिस्सा चिकेन रेड कलर आसारे कषि आम चिकेन गोड़े रखिए भी पकईदे मैरिनेट चिकेन पकईदेबू फर्स्ट टाइम आज बो वीडियो रे रोसई करती वीडियो होची रोसई करती
ଭଲସେ ଘାଣ୍ଟି ଦେଲା ପରେ ଘୋଡ଼େଇକି କେତେ ମିନିଟ୍ ରଖିଦେବେ? 15-20 ମିନିଟ୍ ଆଉ 15-20 ମିନିଟ୍ ରଖିଦେଲା ପରେ ହେଇଯିବ ଆଉ। ତ ଆସନ୍ତୁ ଦେଖିବା ଘରେ ଆମର ଗୋଟେ ସଦସ୍ୟ ଆଉ ଜଣେ ଆଇଲେଣି। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ସଦସ୍ୟ ହେଲା ଏଇ ନବ ଡର ମାଡ଼ି ଦେବାକୁ। ବାଇଗଣ କେମିତି ନବ ଏଠି ଥୋଇଦେଲେ ନେଇଯିବ ବୋଧେ ନେ ତକିଆ ପରେ ଧୋଇଲେ ର ଗଳି ପଇଲା ରେ ର नहीं जा नहीं जा तो ये आम डेली का माने एति टाइम किसी आसो जहाँ भी नदेले किसी जीवन गोलेगा मधु मधुरे बासना बढ़िया है खाया अपेक्षा आ कषा किया समय जो ये सब तो मिले ना तो घर तो हमें इसके देखा এটা बढ़िया है मो रोसे कर ना भल जो भजा आलू रही पकईदेव तापर जदि झोल रखा चाहिए आगुरी जो गरम पानी कर गरम पानी देदेव देला तेजपत्र दालचीनी गुंड सब पकईदेव पकड़ा हो प्रस्तुत चिकेन तरकारी। हाँ दे सारी के जाओ अल्प पानी देवे बेसी देवेनि झोल खाली टिके रहिले भल लागिବ। ଏବେ ଚିକେନ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୋଇଗଲା। वीडियो जब भल लगे तो सब्सक्राइब करें जमार भूलें वीडियो देखो सब्सक्राइब करना तो सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन ऑल पर सेट कर दो जोटा कि जेकोसी वीडियो नोटिफिकेशन आप फास्ट पाइपर रोचे जय जगन्नाथ।